तो स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नया फारू वीडियो में। तो गाइस आप सभी लोगों को लग रहा होगा कि आज मेरा सेटअप इतना खाली खाली क्यों है। कि खाली होने की वजह एक ही है, क्योंकि मेरे पास है आज मेरा सेटअप के लिए नया चीज, नया गेमिंग का कीबोर्ड। तो यार चलो इसको हम सब मिलकर अनबॉक्स करते हैं, तुम भी बताना यार। और एक स्पॉइलर देता हूँ, ये थोड़ा सा यूनिक डिज़ाइन का है, आई मीन ट्रांसपेरेंट। तो यार इसकी अनबॉक्सिंग अभी स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने बोला कि ये यूनिक है, तो इसको अनबॉक्स करने के लिए मेरे को माइक को रखना पड़ेगा, ठीक है ना। ये देख लो, माइक को मैं रखता हूँ इधर को अभी। तो अभी आवाज़ तुम लोग को ढंग से आ रहा होगा कि मेरे को नहीं पता, कि मैं जोर से ही बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। आवाज़ अगर ख़राब आएगा तो मैं इस कैमकॉर्डर का आवाज़ ही यूज़ कर दूँगा, आई मीन कैमरे का। ओके तो चलो इसको यहाँ से काटते हैं। एंड बाय द वे इसका जो डिलीवरी डेट है ना वो आज का ही है, अभी सुबह को ही आया था। तो चलो इसको काट लेते हैं जल्दी से, फटाफट से अनबॉक्स इसको हम लोग अभी कर लेंगे यार। एंड आवाज़ के लिए मैं तुम लोगों से माफ़ी चाहता हूँ, उसका मेरा कोई दोष नहीं है। तो यार देखो हमने इसको काट लिया है जितना हो सकता है अभी, एंड इसको हम लोग फेंक देंगे। यार इस साइड को ना अभी यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही प्यारा सा पैकेजिंग जो है देखने को मिलता है हमको। तो इधर को जो पैकेजिंग है इसको हम लोग खोल लेते हैं आराम से, बहुत ही बबल रैप करके बहुत ही सावधानी के साथ हमको भेजा गया है। एंड बस चिपकू टाइप का है, ये ग्लू टाइप का है। ओके तो जो भी हो हम इसको खोल लेते हैं अभी। अरे इतना कौन रैप करता है भाई। ओके चलो तुम हट जाओ। एंड ये रहा हमारा कीबोर्ड जो आता है डाइव इन की तरफ से। तो यार चलो इधर हम तुम लोगों को दिखा देते हैं कि इधर देखो ना, ऊपर से प्रिंट किया गया है, ठीक है ना, जो सारा चीज़ें है। तो इसको अभी ओपन करते हैं इधर से, ओपन अनबॉक्सिंग जो भी कहो। एंड या मैंने बोला था ना कि ये थोड़ा सा यूनिक है, यूनिक का कारण ये ट्रांसपेरेंट है। अभी मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ। ये हमने कर लिया कीबोर्ड को बाहर, एंड ये हमने फेंक दिया इसके डब्बे को बाहर। एंड ये हमारा नया कीबोर्ड। चलो इसको इस पैकेट से भी निकालते हैं। तो गाइज हमने इसको अभी इस पैकेट से बाहर निकाल लिया है, ठीक है ना। तो चलो इसको देखते हैं अभी। यार इसका की का जो प्रेसिंग है ना वो हाँ रिलायबल है, मतलब ठीक ही है, देख सकते हो तुम लोग, आवाज़ सुन सकते हो। हाँ तो चलो जितना भी हो हम इसको अभी कनेक्ट करके देखेंगे। उसके साथ ये जो वायर मिलता है ना वो भी वाइट या एक सेकंड में लाइट तुम लोगों को ऑन करके दिखा नहीं सकता, बट क्या करूँ। हाँ मेरा इस वाले मोबाइल का मैं लाइट ऑन करके दिखाता हूँ तुम लोगों को। हाँ तो मैंने लाइट ऑन कर लिया है अभी। एंड तुम लोग ये देखो, ये पूरा ट्रांसपेरेंट है, ठीक है ना। तुम जैसे कि देख सकते हो इधर नथिंग फोन वाला डिज़ाइन इधर को लगाया गया है। मेरे को तो इससे ही मतलब इस डिज़ाइन से ही मेरे को ये पसंद हो गया था, तो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया था। एंड चलो अभी इस लाइट को करते हैं बंद। एंड इधर इस वायर को खोल के देखते हैं कि ये कितना लंबा है। तो इधर को जो वायर वगैरह है इसको भी हम लोग खोल लेंगे ताकि इस वायर को, प्लास्टिक को हटा सके। एंड ये प्लास्टिक हट चुका है, इधर एक और वायर लगाया गया है तो हम लोग उसको भी हटा लेंगे। अरे भाई तू जाओ ना भाई, तुम जाओ। हाँ अभी इधर से इसको भी हम लोग जल्दी से खोल लेते हैं गाइस। एंड फटाफट से तुम लोग चैनल को तब तक सब्सक्राइब कर सकते हो, एंड इधर से वीडियो को भी लाइक कर सकते हो। ओके तो इसका बहुत ही आई मीन केबल तो लंबा ही है बहुत, ठीक है ना, यूज़ करने के लिए काफ़ी है। एंड इधर को देखो, इधर जो सॉकेट वगैरह मिलता है ना सब बहुत ही अच्छा टाइप का ही मिला है हमको। एंड इसका USB 3.0 जैक है जो कि बताया गया था ऑनलाइन। एंड इधर से ठीक ठाक ही है। तो चलो इसको अभी लगा के देख लेते हैं कि कैसा काम करता है ये, ठीक है ना। 2,000 years
ओके, तो यार ये जो कीबोर्ड है मैंने अभी अपने टैबलेट से कनेक्ट कर लिया है, जैसे कि तुम लोग देख सकते हो। मैं जूम करके भी तुम लोगों को दिखा देता हूँ, ठीक है ना। इधर ये जो है मेरा USB हब है, तो मैंने कनेक्ट जो कर लिया है। तो हम चलो इधर से ओपन कर लेते हैं। क्या ओपन करें टाइप करने के लिए? तो फ़िलहाल तो मेरे पास कुछ नहीं है, तो मैं गूगल पे ही जाके तो टाइप करके दिखा लेता हूँ तुम लोगों को। तो गूगल पे मैंने क्लिक कर लिया है। अबे वजह ये क्या हो रहा है? हाँ, तो चलो गूगल पे हम लोग आ चुके हैं। इधर को देख सकते हो ना, ये जो कीबोर्ड का ये है, ये नमलॉक की वगैरह, इससे ये लाइट वगैरह जलता है। फिर इधर स्क्रॉलर लॉक वगैरह भी हैं कुछ चीज़ें जिससे कि लाइट वगैरह आई। एक सेकंड, ये अरे स्क्रीनशॉट उठ जा रहा है भाई, ये क्या हो रहा है? भूतिया चीज़ें। हाँ, तो ये है स्क्रॉलर लॉक, तो इससे ये होता है, इससे नमलॉक से ये जलता है, यानी कैप्स लॉक से तुम लोग जानते ही हो, ठीक है ना। तो मैं चलो इसको बुझा देता हूँ। एंड टाइपिंग का जो एक्सपीरियंस है मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं अभी अपना चैनल का नाम टाइप करने वाला हूँ इधर। हाँ, तो देख सकते हो जैसे कि एकदम रिलायबल है। एंड ये मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ बाय द वे, मेरा ध्यान हुआ, आई मीन मेरे को इच्छा हुई तो मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर दी। एंड इधर जो नंबर चीज़ें है ना, तो इसको भी मैं दिखा देता हूँ। तो ये क्या हो रहा है? अच्छा, इसके लिए नमलॉग ऑन करना पड़ता है, ठीक है, भूल गया था, सॉरी। हाँ, तो ठीक है, ये भी बहुत अच्छे से काम कर रहा है। जैसे कि देख सकते हो 1 2 3 4 5 6 7 8 9। एंड इधर का जो फॉन्ट है ना, जो प्रिंट किया गया है, तुम सब देख सकते हो, ये थोड़ा सा अलग डिज़ाइन का है, ठीक है ना। तो या एंड इधर साउंड म्यूट का भी बटन वगैरह है, जिससे कि देख सकते हो, ये तुम लोग इधर देख सकते हो, ये साउंड म्यूट अनम्यूट हो रहा है। उधर को मैं जूम करके दिखाता हूँ तुम लोगों को, एक सेकेंड। हाँ, हो नहीं रहा, क्यों हो रहा? हाँ, ये देखो, ये अनम्यूट हो रहा है, ठीक है ना। तो चलो, इसके बाद का बटन है हमारा वॉल्यूम घटाने का, शायद से। हाँ, ये घट रहा है। उसके बाद बढ़ाने का वॉल्यूम है, आई मीन वॉल्यूम बढ़ाने का। इसके बाद स्लीप मोड का है, तो इसको दबा के देखते क्या होता है। ओके, तो डिस्प्ले बंद हो जाता है। हाँ, तो चलो हम इसको ऑन कर लेते हैं अभी फटाफट से। ओके, तो इसको हम Ctrl A क्लिक करके बैक स्पेस देके डिलीट कर देंगे। एंड इसके बाद हमारा नेक्स्ट काम है इसका एस्केप बटन चेक करना, क्योंकि इसके एस्केप बटन में तुम लोग देख सकते हो कुछ खुफिया चीज़ें ऐड करी गई है, मतलब आई मीन थोड़ा सा कारीगरी किया गया है। फोकस ले ले एक बारी भाई जी। हाँ, इधर देखो, थोड़ा सा खुफिया कारीगरी किया गया है इसके ऊपर, ठीक है ना, ये एस्केप बटन पे। तो इसको दबा के देखते हैं क्या होते हैं। आई मीन एस्केप बटन को दबाने से और क्या ही हो सकता है एस्केप के सिवाय, तो फिर भी देख लेते हैं। हाँ, बैंगन इधर काम क्यों नहीं कर रहा भाई? चलो ठीक है, कोई नहीं। आज का अनबॉक्सिंग वीडियो यही तक था। तुम लोगों को अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जल्दी से कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय। इंडिया T20 वर्ल्ड कप जीत गई, इसलिए मेरे फेवरेट प्लेयर रोहित एंड विराट को मेरे तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं।